फिर से वेलकम है मेरे सभी किसान भाइयों का। तो आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए शानदार लॉट, जो नया लॉट लेके आया हूँ आज शानदार क्वालिटी में, शीरो स्पोर्ट कलर में, जो फीमेल है और दो दांत से लेके 4 दांत तक बकरी है। और अपने पास ऑल टाइप गोट मिलता है, जैसे शिरोई, सोजत, कोटा। कटिंग के लिए लेना चाहते हो कटिंग के लिए भी मिल जाएगा। तो आपको शानदार क्वालिटी में देखने को मिल रहा है। बकरे हैं और मेल और फीमेल दोनों हैं, मिक्स में है। तो अगर कोई भी बंदा लेना चाहता है तो दिए गए नंबर पर कॉल कर सकता है, स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर कॉल कर सकता है। एक बार अपने फार्म की लोकेशन सेंड करता हूँ सभी किसान भाइयों का। अपना फार्म है राजस्थान अजमेर से मात्र 25 किलोमीटर है। पुष्कर हाईवे से 3 किलोमीटर है। डूंगरिया गांव में अपना फार्म है। अगर कोई भी बंदा नया है तो अपने चैनल को लाइक करे और शेयर करे, कमेंट करे, तो अगला नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलता रहेगा। अपने पास एनी टाइम 50 पीस खड़े रहते हैं, जैसे मतलब अलग अलग ब्रीड में रहते हैं। जैसे गुजर में भी है अपने पास, सिरोई में भी है, अजमेरा में भी है। तो कोई भी बंदा लेना चाहता है तो कॉल कर सकता है।